بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير وبك نستعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة آل عمران آیت نمبر 74. یہ کل جو ہم نے آیات پڑھی تھیں آخر میں سورہ آل عمران کی 72, 73 اور 74. یہ کل بھی میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ مشکل آیات ہیں، بلکہ آج میں نے دیکھ رہا تھا، آج میں ایک تفسیر میں، تو وہاں پر انہوں نے نقل کیا ہوا تھا کہ کئی مفسرین نے بشمول امام قرطبی رحمہ اللہ، جو کہ تفسیر کے اندر ایک بہت ہی معتبر نام ہے، امام قرطبی، ان کی تفسیر ہے جامع احکام القرآن، تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ یہ اس صورت کے اندر، انہوں نے بھی اور اس کے علاوہ بھی اور بھی علماء نے کہ اس صورت کے اندر جو سب سے مشکل آیت ہے وہ یہ والی آیت ہے. ٹھیک ہے، قل ان الہدی ہدی اللہ ان یؤتی احد مثل ما اوتیتم او یحاجوکم عند ربکم قل ان الفضل بید اللہ یؤتیہ من یشاء واللہ واسع علیم. تو یہ مشکل کا لفظ ایک تو ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں نا، اردو میں ہم اس کو تھوڑا سا اور معنی میں استعمال کرتے ہیں، لیکن تو اردو کے اندر تو ہم یہ لفظ ذرا اور معنی میں استعمال کرتے ہیں، لیکن جب یہ علماء اس لفظ کو استعمال کرتے ہیں خاص طور پہ حدیث کے بارے میں یا قرآن مجید کے بارے میں خاص طور پہ، تو ادھر مشکل سے مراد ہوتا ہے کہ جس کے اندر اشکال ہوتا ہے، یعنی کہ جس کے اندر جو ہے وہ معاملہ اتنا صاف نہیں ہوتا، جس کے اندر دو تین چار جو ہے وہ وجوہات بن رہی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، یعنی کہ لغت کی روح سے بات بنتی ہوتی ہے، ایسے بھی بات بنتی ہے، ایسے بھی بات بنتی ہے، یوں بھی معنی بن سکتا ہے، یوں بھی معنی بن سکتا ہے، تو ان آیات کو کہا جاتا ہے کہ یہ مشکلات قرآنی ہیں. اس موضوع پر مستقل بعض علماء نے تصانیف بھی لکھی ہیں جس میں انہوں نے مشکلات قرآنی کو جو ہے وہ حل کیا ہے. تو اب آپ خود سوچیں کہ اگر کسی آیت کے بارے میں علماء تفسیر جو ہیں وہ یہ کہیں کہ یہ آیت مشکلات قرآنی میں سے ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یعنی کہ وہ آیت واقعتاً اس کے اندر جو ہے وہ اس قدر وہ ہے، یعنی کہ اس کے اندر وہ اتنی سمپل آیت نہیں ہے. تو اگر کوئی بندہ اس طرح کے مقام کو مطلب اس کو اوور سمپلیفائی کر کے بیان کرتا ہے، یعنی کہ وہ اس کو اس طرح پیش کرتا ہے کہ جیسے اس میں تو کوئی اشکال نہیں ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ خود سمجھ نہیں پایا. ٹھیک ہے، یعنی کہ اوور سمپلیفیکیشن کسی چیز کی جو ہے وہ ہمیشہ درست نہیں ہوتی. اگر کسی فن کے جو ماہرین ہیں وہ کسی آیت کے بارے میں یا کسی حدیث کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں اشکال ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ واقعتاً اس کے اندر جو ہے وہ اس کے اندر جو مشکل جو مشکل مشکل جو ہے وہ ہے اس کے اندر. جس طرح وہ سورہ بقرہ کے اندر ہم نے پڑھی تھی وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ والی آیت. ٹھیک ہے، تو وہ آیت سورۃ البقرہ کے اندر کافی مشکل ہے. تو آپ لوگوں نے تراجم وغیرہ میں دیکھا اس کو؟ جی سر دیکھا کہ کون سا ترجمہ دیکھا آپ نے؟ سر، ایک عبدالسلام بھٹوی صاحب کا اور دوسرا تفسیر القرآن. اچھا، کیا انہوں نے کس طرح ترجمہ کیا؟ جی سر ایک منٹ. سر عبدالسلام بھٹوی صاحب کا یہ ہے، اور کسی کے لیے یقین نہ کرو سوائے اس کے جو تمہارے دین کی پیروی کرے، کہہ دے کہ اصل ہدایت تو اللہ کی ہدایت ہے. کہ یعنی پھر آگے بریکٹ میں ہے کہ یہ یقین نہ کرو کہ جو کچھ تمہیں دیا گیا ہے اس جیسا کسی اور کو بھی دیا جائے گا، یا وہ تم سے تمہارے رب کے پاس جھگڑا کریں گے. ہاں، یعنی کہ کہہ انہوں دیں نے کہ کیا بے کیا، شک انہوں نے یہ جو این یؤتا احد مثل ما اوتیتم ہے، اس کو انہی یہودیوں کے قول کے ساتھ جوڑ دیا جو کہ پیچھے ہے، الا لمن تبع دینکم. یعنی کہ یہودیوں کا قول ہی اس آگے والی کو این یؤتا احد، ان کو یہودیوں کا ہی قول قرار دیا نا. جی چلیں آگے. بے شک سب
जी, बेशक सब फजल अल्लाह के हाथ में है, वो इसे जिसको चाहता है देता है, और अल्लाह वसअत वाला सब कुछ जानने वाला है। ठीक है, और तफसीरुल कुरान ने क्या किया? वो ये भी कहते हैं कि अपने मजहब वाले के सिवा किसी किसी की बात का एतबार ना करो, आप इनसे कहिए कि हदायत वो है जो अल्लाह की है, कि वो किसी दूसरे को भी वही कुछ दे जो तुम्हें दिया है, या हदायत वो है जिससे वो तुम्हारे हाँ, परवरदिगार के अब हजूर देखें यहाँ पर हुज्जत इन्होंने कायम क्या कर सके। किया, ये यहाँ पर देखें इन्होंने क्या किया, इन्होंने ये जो इन्नल कुल इन्नल हुदा हुदल्लाही अन युता अहदुम मिस्ला मा उतीतुम, इन्होंने ये जो अन युता अहदुम मिस्ला मा उतीतुम है इसको कुल के नीचे दाखिल किया है, और इन्नल हुदा हुदल्लाह के साथ ही अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वसलाम को हुक्म दिया जा रहा है कि आप ये दें। ठीक जी है, यानी कि ये दोनों तर्जुमों में फर्क है। जी ठीक है, तो जी सर, इसका मतलब ये है कि मतलब वो उन्होंने इस आयत को किसी और उससे देखा है, और तफसीरुल कुरान वाले जो है उन्होंने इस आयत को किसी और पहलू से देखा है, तो ये बात है। जी अब आगे जो है वो वमिन अहलिल किताबी मन इंता मन हो बेकिनतारी यु अद्दी ही इलाई। अब जो है वो अल्लाह रब्बुल इज्जत इस बात का जिक्र करता है कि ये लोग, यानी कि इनका जो मामला है वो लोगों के साथ भी, इनका मामला जो है वो उसके अंदर भी ये दो तरह के हैं, इनमें से बाज जो है वो तो बड़े अच्छे हैं और बाज जो है वो बड़े परले दर्जे के खाइन हैं, और फिर जो इनमें से खाइन हैं अल्लाह ताला उनकी जो है वो सजा बयान करेगा। ये वाकया अल्लाह के नबी अलैहि सलातु वसलाम ने बयान किया है बनी इसराइल के एक शख्स का, और सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु इसके रावी हैं, और सही बुखारी के अंदर ये मौजूद है एक जगह पर मुख्तसरन और एक जगह पर तफसील के साथ, के बनी इसराइल में से एक शख्स ने दूसरे शख्स से कुछ माल जो है वो उधार लिया, कर्ज लिया, और उससे पूछा कि उसने कहा कि कोई गवाह जो है वो बताओ, तो उसने कहा कफा बिल्लाही शहीदा, अल्लाह जो है वो मेरा गवाह है, और फिर उसने कहा कि अच्छा किसी को जो है वो जामिन बनाओ, जामिन कफील, जामिन होता है कि जो अगर जो शख्स जिसके जिम्मे कर्ज है अगर वो कर्ज अदा नहीं कर सकेगा तो ये जो जामिन है ये जिम्मेदार होगा इसका। ठीक है, तो उसने कहा वह कफा कफा बिल्लाही वकीला, अल्लाह जो है वो मेरा जामिन है, तो उस शख्स ने एतबार किया और उस शख्स ने उसको माल जो है वो दे दिया। अब जब माल को लौटाने का वक्त आया तो ये शख्स जो है वो साहिल समंदर पर गया और कोई कश्ती तलाश करने लग गया कि मैं अपने जिसने मुझे कर्ज दिया है उस तक पहुंच जाऊं और उसको उसका माल लौटा दूं, लेकिन उसको कोई कश्ती नहीं मिली। तो जब उसको कोई कश्ती मिली ही नहीं तो उसने जो है वो एक लकड़ी का तख्ता लिया, उसको अंदर से खाली किया, अंदर से उसको चीर के उसके अंदर उसने वो रकम रखी और एक पर्ची के ऊपर लिखा कि मैंने बहुत कोशिश की कि मैं वक्त पर तुम्हारा जो कर्ज है वो तुम्हें वापस पहुंचा सकूं, लेकिन मुझे कोई कश्ती नहीं मिली, इस वजह से मैं ये जो है वो समंदर में डाल रहा हूँ। उसने ये उसको उसके माल को और पर्ची को उस तख्ते के अंदर बंद किया लकड़ी के तख्ते के अंदर, उसने अल्लाह ताला से दुआ की कि अल्लाह मैंने फलां शख्स का कर्ज लिया था और मैंने तुझे जो है वो गवाह बनाया था, तो अब तू जो है वो इस तख्ते को उस तक पहुंचा दे। ये कहकर उसने इस तख्ते को जो है वो समंदर में डाल दिया। कुछ अरसा गुजरा, कुछ अरसे के बाद उसको जो है वो सवारी मिल गई और वो जो है वो उस शख्स तक पहुंचा, और पहुंच के उसने उसको उसका माल वापस करना चाहा, तो उसने कहा कि तुमने तो मुझे मेरी तरफ जो है वो माल भेज दिया था। उसने कहा ये क्या मामला है? उसने कहा कि मैं समंदर पर रोजाना जाता था और जाकर मैं इंतजार करता था कि कब जो है वो कोई कश्ती आए और जिसके अंदर लोग मौजूद हों, शायद उनके अंदर तुम भी हो, मेरा कर्ज वापस करने के लिए तुम आओ। तो एक दिन मैं वहां पर था तो मैंने देखा कि एक लकड़ी का तख्ता आ रहा है और मैंने उसको उठा लिया कि इसको मैं घर ले जाऊंगा और इसको काट के तो हम किसी मकसद के लिए इस्तेमाल कर लेंगे। तो जब मैंने घर आकर उसको चीरा तो उसमें देखा कि उसमें मेरी रकम भी थी और तुम्हारी जो चिट्ठी तुमने लिखी थी, तुमने जो खत लिखा था वो भी उसके अंदर मौजूद था। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने तुम्हारी तरफ से रकम की अदायगी का जो है वो बंदोबस्त कर दिया और तुम्हारी रकम अल्लाह ताला ने मेरे तक पहुंचा दी। तो अब जो है वो तुम इस रकम को, यानी कि जो तुम लौटाने के लिए अपनी तरफ से अब आए हो, तो इसको तुम अपने पास ही रखो। तो जाहिर है कि ये भी करामात में से एक करामत है, करामत है ये भी। तो यानी कि बनी इसराइल के अंदर ऐसे लोग भी मौजूद थे और दूसरी तरफ दूसरे लोग भी थे, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उनकी इस हालत का जिक्र करता है, फरमाता है वमिन अहलिल किताबी, और बाज अहले किताब में से ऐसे हैं कि मन के जो इन मन हो बि किनतारिन, अगर तुम उनको अमीन बना दोगे एक खजाने पर भी, एक खजाने पर भी यानी कि माले कसीर पर भी अगर तुम उनको अमीन बना दोगे तो यु अद्दी ही इलाई का, वो उसको अदा कर देंगे तुम्हें।
यानी कि वो जब अमानत की अदायगी का वक्त आएगा तो वो उसमें खयानत नहीं करेंगे, वो अदा कर देंगे। वमिनहुम, और उनमें से बाज ऐसे हैं कि मन इन तमन हु बिदीनारिन, अगर आप उसको एक दीनार के ऊपर भी अमीन बनाएंगे, कहाँ पर वो शख्स के उसको एक खजाने पर, माले कसीर पर जो है वो अमीन बनाया जाए तो वो उसको भी अदा कर दे, और कहाँ पर वो शख्स के अगर उसको एक दीनार पर भी अमीन बनाया जाए तो ला युअद्दी ही इलैका, वो आपको अदा नहीं करेगा, इल्ला मा दुमता अलैहि काइमा, सिवाय इस सूरत के कि आप उसके सर पर खड़े रहें, आप उस पर जो है वो बिल्कुल यानी कि उससे मुतालबा करते रहें करते रहें, तो फिर तब भी जाके वो आपको देगा, वरना वो आपका एक दीनार भी आपको देने पर तैयार नहीं होगा। ऐसा क्यों है? ऐसा इसीलिए है, ज़ालिका बिअन्नहुम क़ालू, ये उनका ऐसा करना इस वजह से है कि वो कहते हैं लैसा अलैना फिल उम्मीयीन सबील, कहते हैं कि ये जो गैर अहले किताब हैं, उम्मीयीन से मुराद गैर अहले किताब हैं, वो कहते हैं कि इनके बारे में हम पर कोई गुनाह नहीं है, सबील उन यहाँ पर गुनाह के माना में है, इनके बारे में हमारे ऊपर कोई गुनाह नहीं है, यानी कि इनका माल जो है वो हम हड़प कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है, इनका माल हमारे लिए हलाल है। अल्लाह ताला फरमाता है वयकूलून अलल्लाहिल कदीबा वहुम यालमून, और वो इस चीज़ के निस्बत जो है वो तौरात की तरफ करते हैं कि ये तौरात ने हमें इजाज़त दी है कि ये जो गैर अहले किताब हैं, ये जो उम्मीयीन हैं, इनका माल हम खा पी सकते हैं, इनके माल की कोई हुरमत नहीं है। तो ये एक तो ये करते हैं कि ये खयानत करते हैं, एक जुर्म, दूसरा ये है कि इसको हलाल समझते हैं और अल्लाह ताला की तरफ इसकी निस्बत करते हैं, तो ये दोहरा जुर्म है, ये जुर्म जो है ये अपनी शनाअत में और अपनी बुराई में बहुत बढ़ जाता है। वयकूलून अलल्लाहिल कदीबा वहुम यालमून, तो ये अल्लाह ताला पर झूठ बांधते हैं इस हाल में कि ये जानते भी हैं कि ये झूठ है। तो बला, अब ये मतलब ये है कि ये जो ये करते हैं, ये काम जो करते हैं, इनको ये नहीं करना चाहिए। मन औफा बिअहदिही वत्तका, ये जो पहली किस्म के लोग हैं उनके लिए बशारत है, जिनके बारे में कहा कि वो अगर एक खजाने पर भी उनको इमानतदार मुकर्रर कर दिया जाए, अमीन बना दिया जाए, तो वो उसको भी वापस कर देंगे, उनके लिए बशारत है। बला मन औफा बिआहदी ही, वो लोग जो के अपने वादे को पूरा करें, और वत्तका, और अल्लाह का तकवा इख्तियार करें, या फिर वत्तका जो के अहद छिकनी से बचें, खयानत से बचें, तो फ़इन्ना अल्लाह युहिब्बुल मुत्तकीन, ऐसे मुत्तकीन को अल्लाह ताला महबूब रखता है, अल्लाह ताला उनसे मोहब्बत करता है। इसके मुकाबले में जो दूसरी किस्म के लोग हैं जो कि अहद छिकनी करने वाले हैं और अपनी कस्मों के जरिए दुनिया का माल जो है झूठी कस्मों के जरिए इकट्ठा करते हैं, या खयानत के जरिए दुनिया का माल इकट्ठा करते हैं, या अल्लाह ताला पर झूठ बांधते हैं जिस तरह के पीछे गुजरा, तो उनके लिए क्या है? उनके लिए तख़वीफ़े उखरवी का बयान है। इन्नल्लदीना यश्तरून बिअहदिल्लाही, बेशक वो लोग जो के खरीदते हैं बिअहदिल्लाही व अईमानिहिम, अल्लाह के अहद, अल्लाह से किए हुए अहद के और अपनी कस्मों के मुकाबले में, यानी कि अल्लाह से किए हुआ अहद दे देते हैं, अपनी कस्में जो है वो बेच देते हैं, अल्लाह से किया हुआ अहद उसको बेच देते हैं, और उसके बदले क्या चीज़ ले लेते हैं? समनन कलीला, दुनिया का फायदा। यहाँ पर बात ये बात हुई थी ना सूरह अल-बकरा के अंदर भी कि इश्तरा से मुराद क्या होता है? पसंद करना, इस्तेहबाब, ठीक है? इश्तरा से मुराद यहाँ पर इस्तेहबाब होता है, क्योंकि ऐसा तो नहीं होता ना कि आप कभी आपने ऐसा देखा है कि कोई शख्स किसी को कह रहा हो कि भाई ये मेरे से जो है वो अल्लाह ताला की आयात ले लो और इसके बदले जो है वो मुझे तुम दुनिया का फायदा दे दो, ठीक है? ये जिस तरह बाजार में सौदा खरीदा और बेचा जाता है, इस तरह तो ये अल्लाह ताला की आयात का सौदा इस तरह तो नहीं होता। उसकी सूरत क्या होती है? अल्लाह ताला की आयात को अगर कोई बंदा बेचता है दुनिया के इवज, उसकी सूरत क्या होती है? कि दुनिया उसके नजदीक ज्यादा महबूब होती है अल्लाह के हुक्म से। हाँ, असल बात यह होती है कि वो तरजीह देता है, वो अल्लाह ताला के हुक्म के मुकाबले में दुनिया को पसंद कर लेता है, ठीक है? तो जब आप सौदा करते हैं, जब आप कोई चीज़ खरीदते हैं, तो उसके अंदर भी बुनियादी तौर पर यही होता है कि मतलब मैं एक चीज़ जो है वो मैं बाजार में देखता हूँ और ये जो चीज़ है ये मुझे ज्यादा पसंद आ जाती है बनिस्बत उस माल के जो कि इसकी कीमत है। अगर मेरे पास ये चीज़ जो है ये 500 रुपये की है, मेरे पास 500 रुपये मौजूद हैं, तो मैं इस चीज़ के मुकाबले में वो 500 रुपये अपनी तरफ से देना जो है वो गवारा कर लेता हूँ। मतलब यह है कि मैंने इस चीज़ को उस कीमत के मुकाबले में ज़्यादा पसंद किया है, ठीक है? इसको मैंने प्रेफर किया है उस कीमत और उस माल के मुकाबले में, तो इसीलिए ये कहा जाता है इन्नल्लदीना यश्तरून बिअहदिल्लाही व अईमानिहिम, वो लोग जो कि खरीद लेते हैं अल्लाह से किए हुए अहद और अपनी कस्मों के मुकाबले में क्या चीज़ ले लेते हैं, किस चीज़ को पसंद कर लेते हैं? समनन कलीला, दुनिया को।
ठीक है, इसका ये मतलब नहीं है कि ज्यादा अगर समन हो तो उसको ले सकते हैं, कम समन हो कम उसका इवज हो तो नहीं ले सकते, नहीं इसका ये मतलब नहीं है। क्योंकि दुनिया जो है वो सारी की सारी दुनिया जो है वो समन कलील है। उलाइका ला खलाक लहुम फिल आखिरह, अब ऐसे लोगों के लिए क्या है, उलाइका ये वो लोग हैं कि ला खलाक लहुम, इनका कोई भी अच्छाई का हिस्सा नहीं है, फिल आखिरती आखरत में इनका कोई भी अच्छाई वाला हिस्सा नहीं है। खलाक वैसे कहते हैं नसीब को, हिस्से को। वला युकल्लिमुहुमुल्लाहु, और ना ही अल्लाह ताला इनसे कलाम करेगा। यहाँ पर मुराद है कौन सा कलाम नहीं करेगा, रहमत वाला कलाम या आसानी वाला और खुशखबरी वाला बशारत वाला कलाम नहीं करेगा। वला युकल्लिमुहुमुल्लाहु वला यंजुरु इलैहिम, और ना ही अल्लाह ताला इनको देखेगा। कौन सी नजर मुराद है? रहमत हाँ, यानी कि नजर रहमत से नहीं देखेगा। यौमल कियामती, कियामत के दिन। वला युज़क्कीहिम, और इनको ना ही इनको इनके गुनाहों से पाक करेगा। वलहुम अज़ाबुन अलीम, और ऐसे लोगों के लिए क्या है, ऐसे लोगों के लिए दर्दनाक अजाब है। अज़ाबुन अलीमुन ऐ अज़ाबुन मुलिमुन, दर्द देने वाला अजाब है। अलीमुन यहाँ पर मुलिमुन के माना में है, ठीक है, क्योंकि अजाब जो है वो खुद अलीम नहीं है, बल्कि जिसको वो अजाब दिया जाएगा उसको तकलीफ देने वाला है। तो ये अलीमुन मुलिमुन के माना में है, अजाब तकलीफ देने वाला, अलम पहुंचाने वाला। उर्दू में भी हम बोलते हैं ना अलम, तकलीफ के लिए, दर्द के लिए, रंजो अलम। अब जो है वो इनकी एक और कबाहत का बयान है, वो ये है कि ये कुरान मजीद के अंदर या तौरात के अंदर, अल्लाह ताला की किताब के अंदर ये तहरीफ लफ्जी भी करते हैं। वइन मिनहुम, और इनमें से एक गिरोह ऐसा है। अब ये मुनासिबत पीछे के साथ ये है कि पहले इनकी माल में खयानत का जिक्र हुआ, अब इनकी दीन में खयानत का जिक्र होता है। यानी कि माल के अंदर भी ये खयानत करने से नहीं चूकते और दीन के अंदर भी खयानत करने से नहीं चूकते, ठीक है, ये रब था पीछे के साथ। व इन मिनहुम, और इनमें से बाज वो हैं, लफ इन मिनहुम लफरीकन, और इनमें से एक गिरोह ऐसा है, यलवून अलसिनतहुम बिल किताबी, मोड़ते हैं अपनी जबानों को झूठी बात के साथ। यहाँ पर अल किताब से मुराद जो है वो इनका अपनी घड़ी हुई बात है, अपनी घड़ी हुई बात। यलबून अलसिनतहुम, जबानों को मोड़ना, ये इस माना में होता है कि किसी बात को बहुत सजा संवार के करना, अक्सर ये झूठ के माना में इस्तेमाल होता है, ठीक है, जबान को मोड़ कर बात करना। यलबून अलसिनतहुम बिल किताबी, इनमें से बाज ऐसे हैं जो कि अपनी जबानों को मोड़ मोड़ कर जो है वो पेश करते हैं, बिल किताबी, अपनी झूठी बातों के साथ। लितहसबूहु मिनल किताबी, ताकि आप समझें, ताकि आप ये समझें कि ये तो तौरात में से है, आप ये समझें कि ये तौरात का हिस्सा है, ये तौरात की आयत तिलावत कर रहे हैं। हालांकि वमा हुआ मिनल किताबी, हालांकि वो तौरात में से नहीं होता, या फिर हालांकि वो आसमानी, उसका आसमानी किताबों से कोई ताल्लुक ही नहीं होता। वयकूलूना हुआ मिन इंदिल्लाह, और वो ये कहते हैं कि ये अल्लाह की तरफ से है, हालांकि वमा हुआ मिन इंदिल्लाह, वो अल्लाह की तरफ से होता ही नहीं है। वयकूलूना अलल्लाहिल कदीबी कदीबा वहुम यालमून, ये देखें ये आयत नंबर 78 और आयत नंबर 75, इन दोनों का इख्तिताम देखें। 78 और 75 दोनों का इख्तिताम, व यकूलून अलल्लाहिल कदीबा वहुम यालमून, मतलब यही है कि पहले जो है वो ये बयान हुआ कि वो लोगों के अमवाल के बारे में भी जो है वो खयानत करने से और अल्लाह ताला पर झूठ बांधने से बाज नहीं आते, और अल्लाह ताला के दीन के बारे में भी खयानत करने और झूठ बोलने से बाज नहीं आते। अहले किताब की कबाहतें हैं ना ये। व यकूलून हुआ, अच्छा एक बात जो है ना वो याद रखें, वो बहुत कीमती बात है, वो ये है कि आपने अक्सर सुना है ये हदीस, मन तशब्बह बिकौमिन फहुव मिनहुम, ये हदीस सुनी है आपने, जी सर, इसको आपने किस बारे में सुना है, अमूमन ये हदीस किस बारे में जो है वो बयान होती है, किस कॉन्टेक्स्ट में बयान होती है, सर मामलात के मतलब मसलन मामलात से क्या मुराद है? सर जैसे
मतलब फिजिकल अपेयरेंस से रिलेटेड, मतलब हाँ आपकी असल में अगर उस बिल्कुल तरह बिल्कुल, की अपेयरेंस। हाँ यानी कि अमूमी तौर पर ये जो हदीस है ये बयान होती है कि जाहिर में, लिबास में, वजाकता में, और बाज दफा जो है वो त्योहारों वगैरह में जो है वो गैर जी मुस्लिमों की मुशाबहत, अमूमन ये जो हदीस बयान होती है ये इस बारे में बयान होती है। लेकिन किताबो सुन्नत के अंदर जो ज्यादा ये मजमून बयान होता है वो इस माना से ज्यादा वसी माना में जो है ना वो ये मान इस्तेमाल होता है। ठीक है, मिसाल के तौर पे अल्लाह ताला जो है वो कभी ये कहता है कि अहले किताब जो है वो उनके दिल जो है वो सख्त हो गए थे, तो तुम जो है वो अहले किताब की तरह मत होना इस वसफ में। ठीक है, यानी कि इस वसफ में। इसी तरह अहले किताब जो है वो जब अल्लाह ताला कोई हुक्म देता था तो वो उसके ऊपर एतराज वाले सवालात करते थे, एतराज वाले सवालात। ठीक है, तो अल्लाह ताला ने मना किया कि तुम उस तरह मत हो जाना जिस तरह अहले किताब थे, और वो जब उन पर अल्लाह ताला कोई हुक्म नाजिल करता था तो वो उस पर एतराज वाले सवालात करते थे। और ये हदीस के अंदर भी है, ये सूरत अल-बकरा की जो आखिरी आयात है जब ये नाजिल हुई थी, जो पहली आयत है इसमें से कि इन तुब्दू माफी अनफुसिकुम औ तुख्फूहु युहासिबकुम बिहिल्लाह। तो जब सहाबा अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम के पास आए थे कि ये तो बड़ा मुश्किल मामला है, इस पर तो अमल नहीं हो सकता, तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने यही बात कही थी कि क्या तुम ये उस तरह कहना चाहते हो जिस तरह जो है वो दो किताबों वालों ने तुमसे पहले कहा था, जो उनका कौल कुरान मजीद ने नकल किया, समिअना व असैना। तो यानी कि ये जो अहले किताब की मुशाबहत है ये मतलब इसका जो माना हम अमूमन समझते हैं ना कि बाल बनाने में, लिबास में, जो शरीयत अहले किताब की मुशाबहत से मना करती है वो इससे बहुत वसी माना है, इससे बहुत वसी माना के अंदर उससे मना करती है, वो इन चीज़ों के अंदर भी उनकी मुशाबहत है, वो औसाफ जो कि उनके अंदर पाए जाते थे। बात समझ आ गई या नहीं? जी सर, आ गई। ये इमाम ने तैमिया रहमहुल्लाह की एक किताब है, अल फुरकान बैन औलिया शैतानी, बैन औलिया शैतानी व रहमान, गालबन उसका नाम है, इस तरह करके उसका नाम है। उसके अंदर उन्होंने इस चीज की बहुत सारी मिसालें भी जो है ना वो बयान की हैं। तो ये बात मैंने इसलिए की है कि यहाँ पर जो अहले किताब की कबाहतें बयान की जा रही हैं ये इससे सिर्फ उनकी मजम्मत मकसूद नहीं है बल्कि वो ये माना भी मकसूद है। तो कहा कि वइन्ना मिनहुम लफरीकन यलवून अलसिनतहुम बिलकिताबी लितहसबूहु मिनल किताबी वमा हुवा मिनल किताब वयकूलून हुवा मिन इंदिल्लाह। और वो कहते हैं कि ये मिन इंदिल्लाह अल्लाह की जानिब से है, हालांकि वमा हुवा मिन इंदिल्लाह वो अल्लाह की जानिब से नहीं होता। ये वाव हालिया है, वमा हुआ मिन इंदिल्लाह, इस हाल में कि वो अल्लाह की जानिब से होता नहीं है नफ्सुल अमर में, हकीकत में। वयकूलून अलल्लाहिल कदीबा, ये काला यकूलू के साथ मैंने आपको बताया था कि जब ये अला के साथ इस्तेमाल होता है तो इसका क्या माना होता है, वयकूलून अलल्लाहि, झूठ बांधना, झूठ बांधना। अल्लाह पर झूठ बांधना। वयकूलून अलल्लाहिल कदीबा, देखें ये जब सिला तब्दील होता है, सिला के तब्दील होने से किसी भी फेल को जो मुतअद्दी करने के लिए सिला तब्दील होता है तो उससे माना के अंदर देखें किस तरह फर्क पड़ता है। जिस तरह मैंने आपको कल मिसाल दी थी तवल्लो वाली, कि अगर तवल्लो जो है वो अन के साथ मुतअद्दी हो रहा है तो माना कुछ और हो जाता है। ठीक है, कई इसकी बहुत ज्यादा सर, मिसालें कुरान सिला में से आती क्या हैं। मरा? सिला से मुराद ये हर्फ जिसके साथ वो फेल इस्तेमाल हो रहा होता जी है। ठीक है, व यकूलून अलल्लाहिल कदीबा, ये दूसरी जुबानों में भी होता है, अंग्रेजी वगैरह के अंदर भी ये इसी तरह होता है कि अगर जो है वो साथ जो है वो लफ्ज के तब्दील होने से माना जो है वो तब्दील हो जाता है। ठीक सर, वयकूलून ये अल, स्टेट स्टेटमेंट ये स्टेटमेंट से क्लियर हो रहा है ना? स्टेटमेंट से क्लियर हो रहा है मतलब सब। नहीं, ये तो कायदा है ना, अब अला के साथ इस्तेमाल हो रहा है तो ये झूठ बांधने के माना में ही है। मतलब बाज चीजें ऐसी होती हैं कि जो सियाक से समझ आती हैं, लेकिन ये इसका ताल्लुक सियाक से नहीं है। जब भी काला यकूलू अला के साथ इस्तेमाल होगा तो वो झूठ बांधने के माना में ही होगा। ये वैसे ही नहीं जैसे डायरेक्ट इनडायरेक्ट वाली बात, यकूलून अलल्लाह, ये नहीं, ये डायरेक्ट इनडायरेक्ट क्या? नहीं है, ये वो बात नहीं है ये। सर, अगर अलल्लाह ना हो, जी अगर अलल्लाह अलल्लाह इल कदीब ना हो आगे, मतलब कुछ और हो, तो फिर भी ये झूठ बांधना होगा जिसका आगे जिक्र होगा। नहीं, ये खाली जो यकूलूना काला यकूलू जो है खाली इसके अंदर झूठ बांधने का माना नहीं पाया जाता। नहीं, अला के बाद
अगर अगर अला नहीं अगर होगा, अगर अला नहीं होगा तो फिर झूठ बांधने का माना खाली काला या कुलू के अंदर नहीं आया, नहीं पाया जाता ना, इसके अंदर ये माना नहीं पाया जाता। ठीक है, जब ये अला के साथ इस्तेमाल होता है तभी इसके अंदर झूठ बांधने का माना पाया जाता नहीं सर, मैंने ये कहा कि अगर इसम अल्लाह के इसम की जगह कुछ और हो यहाँ पर तो फिर भी झूठ है। तब भी बांधना ही होगा। हाँ, तब भी झूठ बांधने का माना ही होगा, तब भी झूठ बांधने का माना ही होगा, जी जिसके ठीक, साथ भी इस्तेमाल हो। ये जरूरी नहीं है कि अल्लाह पर झूठ बांधने के माना में इस्तेमाल हो। अगर मैं जो है वो किसी और पर झूठ बोलता हूँ तो ये कहा जाएगा कि यानी कि तकव्वल अलैहि या काल अलैहि कदा व कदा, काल अलैहि कदा व कदा, उसने उस पर ये झूठ बांधा। ठीक है, ये जरूरी नहीं कि जब अल्लाह ताला के साथ इस्तेमाल हो तभी। जी ठीक है सर, जजाक अल्लाह खैर। वयकूलून वारकल्ला वयकूलून अलल्लाहिल कदीबा, अब यहाँ पर साथ आगे अलकजीबा का लफ्ज भी आ गया मजीद वजाहत के लिए, कि वो अल्लाह पर झूठ बांधते हैं। वहुम यालमून, वाव हालिया है, इस हाल में कि वो जानते होते हैं कि ये बात जो हम कर रहे हैं ये कुरान ये तौरात में मौजूद नहीं है। अब अहले किताब की एक और कबाहत का बयान है, वो ये है कि ये शिर्क की निस्बत नेक लोगों की तरफ करते हैं, शिर्क की निस्बत नेक लोगों की तरफ कर देते हैं, कि ये तो हमें तो इसका अम्बिया ने हुक्म दिया है, हमें तो इसका जो है वो अल्लाह ताला के नेक लोगों ने हुक्म दिया है। तो अल्लाह ताला उनके इस शुबहे का रद्द करता है कि ये अल्लाह ताला के जो नेक बंदे हैं वो इस तरह की चीज़ों का हुक्म नहीं दे सकते, है ना। अच्छा जी, वयकूलून अलल्लाहिल कदीब वहुम यालमून मा कान लिबशरिन, यह आयत बड़ी प्यारी आयत है। मा कान अली बशरिन, किसी भी बशर के लिए ये लायक ही नहीं है कि अन युतियहुल्लाहुल किताब वल हुक्म वन नबुव्वता, कि उसको अल्लाह ताला उसको दे, उसको अता करे किताब व हिकमत और नबुव्वत, उसको अल्लाह ताला किताब और हिकमत और नबुव्वत अता करे। और फिर सुम्मा यकूल अलिन्नासी, और फिर वो लोगों को ये कहे कि कूनू इबादल्ली मिन दून अल्लाह, कि तुम अल्लाह को छोड़कर तुम मेरे बंदे बन जाओ। ये हो ही नहीं सकता कि अल्लाह ताला किसी बंदे को किताब व हिकमत और नबुवत अता करे और वो लोगों को बजाय इसके कि अल्लाह ताला के साथ जोड़े वो लोगों को अपने साथ जोड़ने लग जाए। ठीक है, लेकिन हालांकि बावजूद इसके कि आप बताइए कि क्या अम्बिया की इताअत अल्लाह की इताअत नहीं होती? जी होती है। होती है। अंबिया अल्लाह ताला की तरफ से मुकर्रर करदा नहीं होते क्या? जी होते हैं। उसके बावजूद अंबिया जो हैं वो लोगों को अल्लाह के साथ जोड़ना पसंद करते हैं। जी ठीक है, तो जो सेलिब्रिटी स्पीकर्स होते हैं या सेलिब्रिटी दुआत होते हैं या सेलिब्रिटी स्कॉलर्स होते हैं वो लोगों को अपने साथ जोड़ना पसंद करते हैं। ये निशानी है उलमाए हक की और उलमाए सू की, उनके दरमियान ये फ़र्क है कि वो हमेशा लोगों को अल्लाह ताला के साथ जोड़ना पसंद करते हैं और जो उलमाए सू होते हैं वो लोगों को अपने साथ जोड़ना पसंद करते हैं। ठीक है, तो मा कान अली बशरिन अन युतियहुल्लाहुल किताब वल हुक्म वन नबुव्वता सुम्मा यकूल लिन्नासी, फिर वो लोगों से कहे कूनू इबादल्ली मिन दूनिल्लाह, के तुम अल्लाह को छोड़कर मेरे बंदे बन जाओ। वलाकिन कूनू रब्बानीयीना, वलाकिन बल्कि वो तो ये कहते हैं जिसको भी अल्लाह ताला किताब व हिकमत और नबूवत देता है वो लोगों को क्या कहता है, कूनू रब्बानीयीन, तुम रब्बानीयीन बन जाओ, रब्बानीयीन बन जाओ, माना यह है कि अल्लाह वाले बन जाओ। ये जो रब्बानीयीन है इसके हुरूफ असली में इख्तिलाफ है कि ये किससे है। बाज लोग कहते हैं कि ये रब्बा रब्बा से है, यानी कि रा बा बा इसका माता है। बाज लोग कहते हैं ये रब्बान से है। बहरहाल जिससे भी हो दोनों सूरतों में माना तो बनता है, यानी कि या तो इसका माना है कि तुम रब्बानी बन जाओ, अल्लाह वाले बन जाओ, एक माना ये है, और या फिर इसका माना है कि तुम मुरब्बी बन जाओ, मुरब्बी बन जाओ, मुसलिह बन जाओ, मुसलिहीन बन जाओ, तरबियत करने वाले, वलाकिन कूनू रब्बानीयीन।
इसका एक माना जो है वो उलमा बयान करते हैं, इमाम बुखारी ने भी नकल किया, गालिबन किसी सहाबी से नकल किया या इमाम बुखारी ने खुद गाया, याद नहीं है मुझे, लेकिन बुखारी में है कि रब्बानी आलिम वो होता है कि अल्लजी युरब्बिन नास अला सिगार العلم قبل كبارها, जो लोगों को इल्म की बुनियादी बुनियादी और छोटी छोटी बातें सिखाए उनको इल्म की बड़ी बड़ी बातें पढ़ाने से पहले, जो लोगों को इल्म की छोटी छोटी बातें बुनियादी बुनियादी बातें सिखाता है उनको इल्म की बड़ी बड़ी बातें सिखाने से पहले। ये बात समझ आई आपको? अच्छा अब लोगों को क्या इस बात की जरूरत है कि उनको ये बताया जाए कि जब सैयदना अली और सैयदना मुआविया में जंग हुई तो उसमें क्या हुआ, इस तरफ से कौन आया, उधर से कौन आया, फिर क्या हुआ? क्या लोगों को इस इल्म की जरूरत है? हाँ, नहीं सर, बिल्कुल भी नहीं। तो जो शख्स शरीयत को जानता है, शरीयत के मिजाज को जानता है, जो आलिम, वो कभी भी लोगों के सामने इस तरह की बातें नहीं छेड़ेगा। उसकी वजह ये नहीं है कि वो कोई चीज छुपाना चाहता है, ये मकसद नहीं है। उसको ये पता है कि इन लोगों को किस चीज की जरूरत है, मुखातबीन को किस चीज की जरूरत है, उनके हक में क्या चीज जो है वो जरूरी है, कौन सी चीज का इल्म जो है वो इनको देना जरूरी है। ठीक है, तो वो लोगों की जरूरत को जानता है, इसीलिए जो आलिम है या जो किसी इलाके के अंदर जो लोगों की रहनुमाई करता है, कभी भी लोगों को ये हक नहीं होना चाहिए कि लोग उसे बताएं कि तुम क्या बयान करो। ठीक है, ये कोई रेडियो का फरमाइशी प्रोग्राम तो नहीं है ना कि लोग उसे बताएं कि अब आप हमें ये सुनाएं, अब आप हमें ये सुनाएं, नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। बल्कि जो जो आलिम है ये उसकी जिम्मेदारी है कि वो समझता हो कि इस वक्त लोगों को क्या बात बताने की जरूरत है। अगर मेरे सामने बड़े लोग बैठे हैं उनको क्या बात बताने की जरूरत है, अगर मेरे सामने नौजवान है तो उनको क्या बात कहने बताने की जरूरत है, अगर मेरे सामने बच्चे हैं उनको क्या बात बताने की जरूरत है, अगर मिसाल के तौर पे साल का फुला महीना चल रहा है तो इस महीने में मुझे क्या बात करनी चाहिए, अगर जो वाकयात और हालात हैं उनके अंदर कोई खास बात है, कोई खास वाकया है, कोई खास मौका है, मुझे उस मुनासबत से क्या बात करनी चाहिए। तो जो रब्बानी होता है वो लोगों को उनकी जरूरत की चीज जो है वो देता है। ठीक है, वो लोगों को वो चीज नहीं देता जो वो सुनना चाहते हैं, जिस चीज को वो पसंद करते हैं, जिस चीज के ऊपर जो है वो व्यूज आते हैं और जो ट्रेंडिंग टॉपिक्स होते हैं। तो ये इस बात की निशानी है कि जो बंदा ऐसे कर रहा है वो रब्बानी नहीं है। वला किन कूनू रब्बानीयीना, बल्कि तुम्हें चाहिए कि तुम रब्बानी बन जाओ, बिमा कुंतुम तुअल्लिमून अलकिताबा, उस इल्म की वजह से कि जो कि तुम सीखते हो, उस किताब की वजह से कि जिसको तुम पढ़ रहे हो, वबी मा कुंतुम तदरुसून, और उस इल्म की वजह से कि जिसको तुम सीख रहे हो, तुम्हें चाहिए कि तुम रब्बानी बनो उस किताब के साथ, उस इल्म के साथ जिसको तुम पढ़ रहे हो, जिसको सीख रहे हो, अल्लाह वाले बनो या रब्बानी बनो, मुरब्बी बनो। इसका माना जो है ना वो बहुत वसीह है, इस पर आप देखिए कुछ तफसीर वगैरह जरूर देखें कि मुफस्सिरीन इसकी तफसीर के अंदर क्या बातें करते हैं, इस आयत की तफसीर में। ये जबरदस्त और कीमती आयत है, वला या मुराकुम, और ना ही वो तुम्हें इस बात का हुक्म देता है, यानी कि जिसको अल्लाह ताला नबुवत दे वो तुम्हें इस बात का हुक्म नहीं देता, अन तत्तखिज़ुल मलाइकता वन नबीयीन अरबाबा, कि तुम बना लो फरिश्तों को और अम्बिया को अरबाबा, अपना रब बना लो, वो तुम्हें इस बात का हुक्म नहीं दे सकता। अयामुरुकुम बिल कुफ्री बादा इद अंतुम मुस्लिमून, क्या वो तुम्हें कुफर का हुक्म देगा बाद इसके कि तुम लोग ईमान कबूल कर चुके हो, ये कैसा हो सकता है? बात समझ आ गई सबको? जी सर, अभी मौजूदा दौर जो है ना, मौजूदा दौर ये जिस तरह अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम की अहादीस के अंदर भी है, ये एक ऐसा दौर है कि जिसके अंदर हर शख्स के पास एक मिंबर मौजूद है, हर शख्स के पास एक मिंबर मौजूद है। बल्कि अगर ये कहा जाए कि बोलने वाले ज्यादा हैं और सुनने वाले कम हैं तो कोई बईद नहीं होगा, ऐसा है या नहीं है? जी सर, ठीक ऐसा ही है, बिल्कुल है, अगर आपके जी। पास, हाँ फैसल भाई ऐसा है ना,
जी हाँ जी शेख साहब, मतलब सोशल मीडिया से, मास मीडिया के थ्रू आप मतलब जो ना बहुत तकरीर करते जाएं और सुनने वाली बिल्कुल दुनिया मिलियंस में मतलब जो ना बिल्कुल, आपकी बात। यानी कि आपके पास सिर्फ एक अच्छा माइक होना चाहिए, बल्कि उसकी भी जरूरत नहीं है खैर, और आपके पास एक अच्छा जो है वो, मतलब अगर आप किसी चीज को अच्छी तरह प्रेजेंट करना जानते हैं, तो आपकी एक बात है, आपकी भी एक राय है, तो बजाहिर ये चीज जो है वो बड़ी अच्छी लगती है, लेकिन ये चीज बड़ी खतरनाक भी है। ठीक है, ये चीज इसका इसका खतरा जो है वो भी बहुत ज्यादा है। वो ये है कि इसकी वजह से ये होता है कि सालेह और तालेह में फर्क जो है वो खत्म हो जाता है, दुरुस्त बात और गलत बात में फर्क जो है वो खत्म हो जाता है। ठीक है, यानी कि जो बोलने वाले इस कदर ज्यादा हो जाते हैं कि इंसान के लिए तमीज करना मुश्किल हो जाता है, कि ये इन तमाम मालूमात में, ये सारी जो बम्बार्डमेंट है इंफॉर्मेशन की, इसके अंदर दुरुस्त बात क्या है और गलत बात क्या है। ठीक है, तो इसमें ये जी, फैसल भाई बोले। मतलब जो ना इसकी ये मिसाल आजकल जो इल्हाद के ऊपर ये मोटिवेशनल स्पीकर और ये मतलब अंधाधुंध जो बोलते जा रहे हैं, ये इसकी बहुत इसी सारी तरह की मिसालें इसकी हैं, मिसाल ये भी। इसकी बहुत सारी मिसालें हैं। ये जो है ना, इसका ताल्लुक, और इसका ताल्लुक सिर्फ मजहब से भी नहीं है, इसका ताल्लुक सिर्फ मजहब से भी नहीं है, ये हर बारे में ये ऐसे आजकल है। मोटिवेशनल स्पीकर काफी इसके ऊपर मतलब जना उनके पास कोई ऐसा चैसा नॉलेज नहीं होता, लेकिन उसके बावजूद वो मतलब जना दो चार चीजें उन्हें ये भी इसका एक प्रैक्टिस हिस्सा है, करके वो फन बोलने का सीख के तो बोलते जा रहे हैं अंदर। ये भी इसका एक हिस्सा है, ये भी इसका एक हिस्सा है, लेकिन मैं सिर्फ ये बताना चाह रहा हूँ कि ये इसका ताल्लुक सिर्फ मजहब के साथ नहीं है, बल्कि तमाम मामलात में आमत उन्नास को मैनिपुलेट करने के लिए इस चीज का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक है, और लोगों की राय, लोगों की जहन साजी, लोगों की राय को मैनिपुलेट करना, किसी एक बदतरीन शख्स को, घटिया तरीन शख्स को, जो अखलाकी एतबार से, हर एतबार से गिरा हो, उसको एक मसीहा बनाकर पेश करना, ये अब कोई मुश्किल नहीं रहा। ठीक है, उसको एक एक यानी के उसको एक ऐसा ऐसा किरदार बनाकर पेश किया जाए कि जो भाई वाह भी वाह क्या बात है, ये इन जराए के जरिए ये बहुत आसान हो चुका है। ठीक है, और ये होता है इसके ऊपर काम, तो इसीलिए खास तौर पे दीन के मामले में, खास तौर पे दीन के मामले में इंसान को मोहतात रहना चाहिए, क्योंकि देखें अगर कोई बंदा किसी दूसरे मामले में गलती का शिकार हो जाए, वो किसी ऐसे बंदे को डॉक्टर समझ ले जो कि डॉक्टर ना हो, वो किसी ऐसे बंदे को मसीहा और समझ ले, कायद समझ ले जो कि हकीकत में इन सलाहियतों का हामिल ना हो, तो क्या होगा? ज्यादा से ज्यादा कुछ भी नहीं होगा ना, ज्यादा से ज्यादा अपनी दुनिया का नुकसान करेगा। कोई बंदा ऐसे बंदे को मेंटोर समझ ले, या ऐसे बंदे को ट्रेनर समझ ले कि जो हकीकत में ट्रेनर ना हो, हकीकत में मेंटोर ना हो, वो इसका वक्त जाया करे, इसके पैसे जाया करे, क्या होगा? वक्त जाया होगा, पैसे जाया होंगे, टाइम जाया होगा, यही होगा ना। लेकिन अगर एक बंदा जो है वो दीन के मामले में ऐसी गलती का शिकार हो जाएगा, तो वो मामला जो है वो बहुत खतरनाक हो सकता है। ये बात बतानी मकसद है। इसीलिए हमें रब्बानी बनना चाहिए, रब्बानी बनना चाहिए। अयामुरुकुम बिल कुफ्री बाद इद अंतुम मुस्लिमून व इद अखद अल्लाहु मीथाकन नबीयीना। एक और कबाहत का बयान के अल्लाह ताला ने इन लोगों से वादा लिया, अम्बिया से, और अम्बिया ने अपनी कौमों से, और उस सब के बावजूद जो है ये फिर इन्होंने अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जो रिसालत की तस्दीक है वो करने से एराज बरता। वइद अखदुल्लाहु मीथाकन नबीयीना, और याद करो कि जब अल्लाह ताला ने तमाम अम्बिया से अहद लिया सिवाय मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, किस चीज़ का? लमा आतैतुकुम मिन किताबिन व हिकमतिन, इस बात का कि जो अल्लाह ने तुम्हें दी है किताब व हिकमत दी है, तो सुम्मा जाअकुम रसूलुन, फिर आ जाए तुम्हारे पास आखिरी रसूल, मुसद्दिकुल लिमा मअकुम, और वो तस्दीक करने वाला हो उस चीज की जो कि तुम्हारे साथ है, तो लतुमिनुन्ना बिही, तुम जरूर बिस जरूर उसकी नुसरत करोगे, वलत उस पर ईमान लाओगे, वलतंसुरुन्नहु, और तुम जरूर बिस जरूर उसकी मदद करोगे। पाला, अल्लाह ताला ने कहा, अकरर तुम, क्या तुम कबूल करते हो इस वादे को? वअखज़ तुम आला दालिकुम इसरी, और क्या तुम लेते हो, कबूल करते हो, इकरार करते हो इस वादे पर मेरा, यानी कि इस बात पर मेरे वादे को कबूल करते हो, क्या तुम इस वादे को कबूल करते हो, क्या तुम इस बात पर मुझसे अहद जो है वो करते हो? आलू, उन सब ने कहा, अकररना, उन सब ने कहा कि हमने इसका इकरार कर लिया। कौला फशहदू, अल्लाह ताला ने कहा, पस तुम बयान कर दो इस वादे को।
अना माकुम मिन शाहिदीन, और मैं भी तुम्हारे साथ बयान करने वालों में से हूँ, इस पर गवाह हूँ। तो अंबिया से अल्लाह ताला ने इस बात का अहद दिया कि वो, अल्लाह ताला ने जो उनको नबुवत दी है, अगर उनकी जिंदगी में आखिरी नबी आ जाए तो उनको उस नबी पर ईमान लाना होगा और उस नबी की मदद और नुसरत करनी होगी। और अल्लाह ताला ने अंबिया को कहा कि तुम इस वादे को अपनी कौमों के सामने बयान कर दो, और अंबिया ने ये काम कर दिया। अब जब अल्लाह ताला ने अपने अंबिया से ये वादा लिया, अंबिया ने अपनी कौमों से ये वादा लिया, अपनी कौमों के सामने इस बात को बयान कर दिया, तो फमन तवल्ला बाद अज़ालिका, ठीक है, यह है कबाहत अहले किताब की कि फमन तवल्ला बाद अज़ालिका, तो बस जो कोई फिर जाए इस वादे से, फमन तवल्ला इस वादे से जो फिर जाए बाद अज़ालिका इस कौलो करार के बाद भी, तो फउलाइका हुमुल फासिकून, तो यही लोग हैं जो कि परले दर्जे के काफिर हैं, परले दर्जे के नेक्स्ट लेवल के काफिर हैं। मैंने आपको ये बताया था कि फासिक का लफ्ज अगर ईमान वालों के बारे में इस्तेमाल हो तो इसका माना और होता है, अगर ये काफिरों के बारे में इस्तेमाल हो तो इससे अगले दर्जे का कुफर मुराद होता है। ठीक है, एक तो हम होता है ना कि किसी ईमान वाले के बारे में कहा जाता है कि ये फासिक है, ये शख्स काफिर नहीं होता, ठीक है, लेकिन इसका मतलब ये होता है कि ये अल्लाह ताला की नाफरमानी में हद से बड़ा हुआ है। लेकिन अगर किसी काफिर के बारे में कहा जाए तो फउलाइका हुमुल फासिकून, इससे मुराद ये होता है कि ये कुफर के अंदर भी आगे बढ़ा हुआ है। तो अब अल्लाह ताला उनको जजर देता है, कहता है अफगैर दीन अल्लाह यबगून, क्या ये अल्लाह के दीन के अलावा कोई और दीन जो है वो चाहते हैं? अफगैर दीन अल्लाह यबगून, क्या ये अल्लाह के दीन के अलावा कुछ और चाहते हैं? वलहू असलमा, हालांकि उसी के लिए मुती और फरमाबरदार है, मन फिस समावाति वल अर्दी, जो कोई भी आसमानों और जमीन में है, तौअन व करहा, चाहते हुए या ना चाहते हुए, व इलैही युरजाऊन, और उसी अल्लाह की तरफ जो है वो इन सबको लौटाया जाएगा। बात समझ आ गई? या शबाब, जी सर, आ गई। अच्छा ये बताएं कि ये तौअन व करहा से क्या मुराद है, मतलब जो कुछ भी आसमानों और जमीन में है क्या उनमें कोई ऐसा भी है जो कि मजबूरन अल्लाह ताला के लिए मुती और फरमाबरदार है? नहीं सर, फिर इसका क्या मतलब है? वलहु अस्लम मन फिस समावाति वल अर्दि तौअन व करहा व इलैहि युरजाऊन। सर इलाही उर्जाउन के साथ इसका ताल्लुक होगा कि अगर तुम चाहो या ना चाहो अल्लाह की तरफ लौट कर जाना है। नहीं, ये तो तौअन व करहन का ताल्लुक तो असलमा के साथ ही है। अब इसका माना जो है वो बाज़ उलमा ये कहते हैं कि इससे मुराद है तौअन, बाज़ जो है वो उनमें से चाहते हुए, और व करहन और बाज़ जो है वो ना चाहते हुए, ठीक है, लेकिन ये जाहिर है कि ये तो इंसानों में ही हो सकता है, बाकी मखलूकात के अंदर ये नहीं हो सकता। या फिर बाज़ लोग ये कहते हैं कि इसका माना ये है कि जो अमूरे शरईया हैं, अमूरे तशरीया शरई उमूर हैं, वो तो उसमें जो अल्लाह ताला की इताअत है वो तौअन होती है, और जो अमूरे तकवीनिया हैं, तकवीनिया उनमें आप ना भी चाह रहे हो तो तब भी अल्लाह ताला की इताअत करनी पड़ती है। बात समझ आई? सर रिपीट कर दें जी देखें, एक है अल्लाह सर, ताला, ऐसा तो शरई जी बोलें क्या कह रही हैं। सर ऐसा तो शरई अहकामात में भी नहीं है कि मतलब आप पाबंद हैं अगर आपका दिल नहीं भी चाह रहा, यानी कि मतलब इस तरह के सबर जो है वो गुनाह पर, यानी सबर जो है वो गुनाह पर भी है, यानी आपका दिल अगर चाह रहा है तो आप नहीं करेंगे तो वो भी तो फिर देखें मेरी यानी बात सुने, मेरी बात ना सुने, चाहते हो। आप अभी नमाज का टाइम है, इशा की नमाज का, आप जो है वो ऐसा तो नहीं है कि आप जबरदस्ती, आपको जो है वो ना चाहते हुए आपको अल्लाह ताला बिस्तर से उठाए और मुसल्ले पर खड़ा कर दे, ऐसा है? नहीं सर नहीं है ना, तो आपको इसमें जो अल्लाह ताला की इताअत है जी वो आप नहीं तौअन करते हैं, लेकिन अल्लाह माफ करे, अल्लाह ताला सबको अपनी अमान में रखे, कोई बीमारी या कोई हादसा या कोई तकलीफ या मौत
जब वो अल्लाह ताला का वो हुक्म आता है, तो उसमें क्या आपकी इख्तियार या आपकी ख्वाहिश का अमल दखल होता है? हाँ, नहीं सर, तो ये हो गया करहन, यानी कि तवअन का ताल्लुक अमूरे तशरीया के साथ है, और करहन का ताल्लुक जो है वो अमूरे तकवीनिया के साथ है, कि चाहे या ना चाहे उसका इंसान की चाहत या ना चाहत से कोई ताल्लुक ही नहीं है। ठीक है, चलें कल हम यहीं से इसी आयत से आगे पढ़ना शुरू करेंगे, क्योंकि ये दो तीन आयात ये अहम है इंशाल्लाह।